लंबे लंबे पहाड़ों के बीच एक गांव आबाद था जो अपनी खूबसूरती में बेमिसाल था। इस गांव का दिल एक चमकती हुई झील थी, एक ऐसा अक्स जो आसमान के हर रंग को अपने अंदर समोए हुए था। गांव वाले इस झील की हिफाजत करते थे। इसका साफ पानी आने की जिंदगी और खुशी का जरिया था। वहां इसकी गहराइयों में मछलियां पकड़ते, इसके ठंड में तैरते और उसके किनारे बैठकर पहाड़ों की घूर नजरों के नीचे अपनी कहानियां शेयर करते। यह झीलन का खजाना थी, उनका अमन का घर था। लेकिन हर जन्नत का अपना एक राज होता है। गांव वाले सरगोशियों में एक तारीकी का जिक्र करते थे जो सूरज ढलते ही झील पर छा जाती थी। इनका कहना था कि हंस की गहराइयों में एक साया छुपा हुआ है जो बहुत पुराना और बहुत भूखा है। वहां एक ऐसी मौजूदगी की बात करते थे जो चांद की रोशनी में हरकत में आती थी और अपने बच्चों को खबरदार करते थे, है कहो हान धीरे में पानी के करीब न जाएं। नस्लों से झील के साए की कहानियां एक खौफनाक दास्तान की तरह की जिंदगियों में रचीब सी थी। बहुत से लोग ऐसे महजलों को कहानी समझते थे, बच्चों को डराने के लिए एक किस्सा। लेकिन कुछ लोग वह जो झील की बेरहम फितरत को अपनी आंखों से देख चुके थे, वह किस्मत को ललकारने की जरात नहीं करते थे। वो साए की जुबान समझते थे, हवा कैसर गोशियों को समझते थे जो पानी की ताह पर रक्स करती थी और अपने साथ खौफ की बोले कर आती थी। एलारा अपनी हंसी के साथ जो सूरज की तरह रोशन थी, उन कहानियों का मजाक आती थी। इस कादल झील से इतना ही जुड़ा हुआ था जितना उसके मंगेतर नौजवान माहीगीर लियाम से। लियाम अपनी धो में चमकती जलदावर गहरी नीली झील जैसे रंग की आंखों वाला इसे चांदावर तारे लाने का वादा कर चुका था। उनकी मोहब्बत की कहानी गुयों के गाने के लिए थी, जवानी के जो शावर गैर मुतजलजल की दित किया एक कहानी। एक खुशगवार शाम जब आसमान डूबते सूरज के रंगों से रोशन था, लियामा एलारा को झील पर ले गया। फजा में जंगली फूलों की खुशबू घली हुई थी और कश्ती के हल्के झूलने ने उन्हें सुकून की कैफियत में डाल दिया था। तभी जब आतिशफशा आसमान का गवाह था, लियाम ने एलारा की अंगली में एक अंगूठे पहनाई, चांदी का एक सादा सा हाला जिसमें जिंदगी भर साथ रहने का वादा था। मेरी एलारा, तुम मेरा सूरज हो, मेरा चांद हो और मेरे सितारे हो। मैं वादा करता हूं कि जब तक ये झील खुश्क नहीं हो जाती, मैं तुमसे प्यार करता रहूंगा। एलारा, जिसकी आंखें खुशी के आंसुओं से चमक रही थी, ने उसे गले लगा लिया। उसका दिल मोहब्बत से लबरीज था। ऐसा लग रहा था जैसे झील ने उनकी मोहब्बत की गवाही दी है। उसकी हल्की हल्की लहरें उनकी हिंसी और हमेशा के लिए किए गए वादों की बाज़गश्त थी। लेकिन किस्मत हवा के तरह बेवफा के कुछ और ही मंसूबे थे। इस रात एक ऐसी रात जो किसी भी दूसरी रात की तरह थी, जब चांद सोए हुए गांव पर अपनी चांद की रोशनी बिखेर रहा था, झील में हलचल मची। एक ठंडी हवा पानी पर चली जिसने इसकी खामोशी को खराब कर दिया। साए एक खौफनाक कस्में मरते हुए और घूमते हुए नए जोश के साथ नाचने लगे। किसी को नजर नहीं आया, एक शक्ल गहराइयों से उठने लगी। ये एक खौफनाक खूबसूरती के साथ चलता था, चांदनी पानी के खिलाफ एक सियाह सिलहुएट बनाता था। इसकी आंखें नहीं थी, फिर भय ऐसा लगता था जैसे वो सब कुछ दिख रहा है। इसके कान नहीं थे, फिर भी वह गांव में हर दिल की धड़कन सुन सकता था। वो सयाह कि उनको वहां एक साया था, किनारे की तरफ बढ़ने लगा, एक ऐसी कूद से खींचा जा रहा था जो नजर नहीं आ रहे थे। वह एक मकसद के साथ चलता था, सांप की तरह खा मोशावर महलक। गांव वाले अपने दरमियान छुपे हुए खतरे से बेखबर सोए रहे। इस तारीकी से गाफिल जवान की जिंद में चपके से दाखिल हो चुकी थी। इस चीज तैयार था, खिलाड़ियां अपनी जगह पर थे और सरगोशियों वाली झील की मिसाली तस्वीर को हमेशा के लिए दागदार करने वाले अलमिये पर से पर्दाहाटने है वाला था। अगली सुबह गांव में एक इज्तिमाई हांपगी की लहर दौड़ गई। लियाम गायब था। उसकी कश्ती इल्टी और खाली झील की सतह पर बेबसी से तैर रही थी, उनकी मोहब्बत और वादों का एक जालमाना मजाक उड़ा रही थी। एलारा पर दहशत तारी हो गई। उसकी हिंसी उसके गले में ही दम तोड़ गई, जिसकी जगह एक खौफनाक चीख ने ले ली जो पहाड़ों में गूंज उठी। लियाम,
نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ गांव वाले किनारे पर जमा हो गए। उनके चेहरों पर तशवीशावर बढ़ते हुए खौफ के आसार थे। वो आपस में सरगोशियां करने लगे। उनके अल्फाज हवा डाले गए। बुजुर्गों ने सर हिलाया। उनकी आंखें एक जाने पहचाने खौफ से भरी हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे लिजन जिंदा हो गया। दिन हफ्तों में बदल गए और हफ्ते महीनों में, लेकिन लिया मकभे ने मला। झील जो कभी जिंदगी और खुशी का जरिया थी, अब गमावर खौफ की अलामत बन चुकी थी। एलारा, जिसकी आंखें गम से खाली हो चुकी थी, अपना दिन किनारे पर गुजारती, हर डूबते सूरज के साथ कादल थोड़ा और टूट जाता।